Hey, y'all, come look at this. बोल रहे हम चौड़ा होके मत बोलो, ठीक है भाई? नहीं तो क्या कर रहा तू? क्या कर रहा है बदमाश है। सॉरी यार, सॉरी यार। इधर आ ना मेरा बच्चा, तू इधर आ। सॉरी दोस्त सॉरी सॉरी यार। क्या भाई, सॉरी यार। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? खड़ा हो गया, खड़ा हो गया। एक मिनट भाई ये बोलो ना बैठना है तुम। बैठ जाते हैं। ये बोलो ना यार। अबे तो नीचे हो आगे सवाल। A few moments later. बंद करना है इसे। अरे भाई बोल दे जब बंद कर इसे। भाई को बंद कर इसे। क्यों बंद कर? बस भाई क्यों? क्या आवाज ना करे गेम की। क्यों? हम ब्लूटूथ लगा रहे हैं, आप जाओ। इरिटेट हो यहाँ से। हाँ तो आप जाओ ना। हाँ तो यहाँ से बैठ कर उन्होंने करने का तू इजाजत पड़ेगी इसकी, तो बंद कर। भाई जाओ ना मैं यार। इरिटेट हूँ, मैं कह रहा ना तुझे, बंद कर। क्यों करूं? नहीं कर बंद। क्यों? नहीं कर रहा, नहीं कर रहा। बंद कर भाई, बंद करेगा करेगा क्यों? करेगा क्यों? करेगा नहीं कर रहा। करेगा नहीं कर रहा। करदा नहीं करदा नहीं नहीं कर रहा। करदा नहीं पढ़ना का हो। भाई तुमको क्यों प्रॉब्लम है? क्या भाई प्रॉब्लम है, पबजी नहीं चलेगा। क्या? पब्लिक प्लेस में नहीं चलेगा। क्यों? नहीं चलेगा, फोन चला जाएगा तेरा, फोन चला जाएगा तेरा। सब खेल रहे हैं, कहीं भी नहीं, जाओ। सबका बंद करा रहे हम, कराओ कराओ ठीक है। सबका बंद करा। इसे बंद कर, जेब में डाल। क्यों? भाई हम जेब में क्यों डालें ये बताओ। आ तू अरे तो फोन चला तो आराम से बैठ के जाके। आ ना। नहीं, रुको, रुको। यहाँ से गेम हाँ। खेलने का, समझ गया तू। गेम किस लिए मतलब है? गेम नहीं खेलना, मैं इरिटेट हो रहा है। आ जाओ। समझ गया। इसके नहीं, बाद भाई, भाई वो प्रॉब्लम हो रही है। आप प्यार से बोल सकते हो ना। प्यार से बोल रहे हैं हम। चौड़ा होके मत बोलो, ठीक है भाई? नहीं तो क्या कर रहा तू? क्या करना है? बदमाश है भाई, बदमाश है का तू बदमाश है भाई, हैं? आप क्यों बोल रहे हो? हम भी हो। बदमाश है वीरे। वो कर रहे यार ये। तो पता है मेरे को यार, ब्लूटूथ लगा रखा हूं, माइक लगा रखा तुमने। देख लिया था भाई। मैंने भाई का भी देखा इसलिए हमको। प्रैंक कर रहे, प्रैंक वो लग रहा है। सॉरी ब्रो, कोई बात नहीं। जिंदगी हो रही। प्रैंक हो गया। हम प्रैंक शूट कर, सॉरी वो पानी मारा हमने। अच्छा तेरा तो गेम बचाना। सॉरी यार, जिंदगी हो रही। देखा आपने लापरवाही का नतीजा।